BPM से कि हम तब मैंने मरे सारी की चिया पर चाव तक ढांडी होती भाला तो पी चाची रहा पता नहीं क्या लिखांगे कुत्ते वाली लिखांगे या डटी वाली क्या है BPM तू अल्लाह सकती सुखी जो है और सानू क्या न बजे हे बीपी अल्लाह दी रहमत है सुखिया तू कैसा खावन पीवन दिया है त्याग करो तो जेरी शाया वे तब पी पे वे साया कनो चमना खा बांधी है मेरे को ढांडे को खा के तई पे साहब की डाक के मैं गई हम ढांडिया का खा कर फिर अब चल चित्ती थी में तेरे जरासीम तेरे खान गालन मेरे पाए को फपी गन ढांडे नहीं मेरा पाए खा के राते मैं बता के ढांडे खा के दे मन निकलते फेफड़ा तेरे बाहर थू आती रहे वे न्याय एक पुट्ठा चीज़ ना खाता करो पुट्ठा चीज़ का जीना को देरी से आया बुगली पे आ गया अब बीपी फास्ट चीज़ खराब ना कर भेड़ पिला लड़ गए वे मैं पू पेके में ढाल से क्या सोचे था पर थम हारी हार के वहाँ पर हम पता मैं मर दिया मैंने जेंद निकाल दिया पानी रखकर ही रात में मेरा सिर अब जावा सीरा और कहीं नहीं थे और डॉक्टर को सदेंगे और फिर किसा भेड़ बिला को देख सी जान छूसी काल में नवा घेर दिया और फिर तेरी पीती पे ये पूरी पोता पी गए अब नहीं तू डॉक्टर दी दिए जे रसी वाला तुम चाह रहे नहीं पता खान कला डाली कोई भी चीज डाला चाह रही थी पर तू फलाऊ मत पिया हो कुछ सिरा साथ ही डॉक्टर फोन देता बुढ़ो है बुढ़े से आओ पीते मार धोप दे आप है जो आगे खांग नहीं चुने नहीं वाला पैर बुझाते तो पास हमार ये तभी पानी ना घोट देती जब हम होगा नहीं क्या अंदर पता साडे डॉक्टर को और आमू तो ठुकान जा पंचायत है यहाँ केरे डॉक्टर को सदी बात डॉक्टर जरा काकानी साहब की जरा 3 रुपए गिंदे ये मनूस को सदा वो मैं गरा पानी का दे मैं गरा ना करा जा कख तने को पता का नहीं लगता तब का मैं कहीं को सदे आई को साकी को जगह डॉक्टर है चंगे तरीके से मेरा किते तो को सस्ती दवाई देना तो को एहतियात देना बेइज्जती करना को ना दे नहीं तो डॉक्टर दी और मेरे को खंदा क्या खानी तू बोतल पीदा खड़ा माल दे खंदा खड़ा रो पींदा पिया सुभान अल्लाह मौसम डिठी सर्दे ने मौसम में तू इन्ने चीज को परहेज कर को बोतल पीना खड़ा ठट्टे चीज़ ना खा तले हुई चीज़ ना खा कुछ एहतियात किता करो मैं भी क्या गंदी गड़ी काका मैं तो तुम्हें जेनी चीज करनी तू तो मेरे फिराव रुके ना अपनी राव ना पी बोतल ना पी तू तो पारू का चौक दे तबे ना खाना में अपना आप बात रखे ने वे सापू रुके ने वे ऐसा कौन तुम भी तुम बात दवा भवना थी मोहर मरो तू सा तो को एहतियात दे सो तू सब डॉक्टर होते तो इल्जाम ले वे जगह निजाम तो बड़ी गड़े वे दवाई तो को इल्जाम ही सारे होते वाला डॉक्टर साहब कल मैं लस्सी पीता हमें डॉक्टर साहब ने को भी खंग शुरू थी ये तू जो इन्हें दो ही बीमारी ने आते वाड़ बैठी साथ रहते कोई बीमारी चिमर थी खंग थी इन्हें को थोपते साट की थी तू किसी बाय साइड को डॉक्टर साहब थोपते खंग ठीक थी नहीं हां गलो थोपते गलो उठो तो तेरे पावन ने डॉक्टर आके खंग ठीक थी मैंने थोपते और तू बात की